सत श्री अकाल। स्वागत है तुहाडा मेरे चैनल पंजाबी ब्लॉगर रितिका शर्मा रियल लाइफ। अज मैं तुहाडे नाल शेयर कर रही हाँ आलू प्याज के पकौड़े सिंपल तरीके नाल। टी टाइम स्नैक्स। आलू और प्याज मैं बरीक बरीक कट लिया, लम्मे लम्मे बरीक बरीक। तुसी अपने हिसाब दे जिद्दां तुहानूं पसंद आ तुसी कट सकदे हो। बेसन ले आए मैं छान के, नमक मिर्च हल्दी जीरा अम्बचूर बेकिंग पाउडर हिंग कसूरी मेथी। तुसी अपने पसंद के जिहड़े मसाले पाने पा सकते हो। आलू प्याज अलग डोंगे दे विच पा लेने आ। थोड़ा थोड़ा बेसन पाना है। असीं इन्ना क बेसन लेना जिहदे नाल आलू बस थोड़े थोड़े बेसन दे विच मिक्स होण। ज़्यादा बेसन नहीं लेना है। नमक स्वाद अनुसार, गरम मसाला, अम्बचूर, हल्दी थोड़ी जी मैं हमेशा पानी है, तुहाडी मर्जी है तुसी पानी तो पा सकते हो। लाल मिर्च, बेकिंग पाउडर लिया मैं थोड़ा जा। इत्थे मैं जीरा पाना भुल गई सी, फिर मैं बाद च पाता सी। हिंग पाई मैं थोड़ी जी, बिल्कुल थोड़ी जी लेनी है। कसूरी मेथी पानी है। इत्थे तुसी पालक और धनिया दोनों पा सकते हो, उन्हां नाल होर भी ज़्यादा टेस्टी पकौड़े बनते हैं। पानी लेना है थोड़ा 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 पानी लेना है। हुण इहनूं मिक्स करना है। लोड़ होई तो सानूं पानी होर पावांगे, बेसन की लोड़ हुई तो बेसन पावांगे। एकदम नहीं लेना है, थोड़ा थोड़ा लेना है। थोड़ा जिहा बेसन मैं होर पाया विच। अज मेरा गला खराब है, हो सकता तुहानूं वॉइस च कुछ फर्क लगे। हरी मिर्च लई सी मैं 3। थोड़ा होर बेसन पाना है मैं, बस होर बेसन नहीं लेना। बस इस नूं चंगी तरह मिक्स कर लेना है। तेल अपना पूरा गर्म हो गया। पकौड़े पा देने इहदे विच एक एक करके। गैस तुसी मीडियम रख लियो। हुण पकौड़ियां नूं एक एक करके इन्हां दी साइड बदली जाओ। इन्हां दी साइड बदल दो। पकौड़े अपने बन के तैयार हो गए। हुण इन्हां नूं अलग प्लेट 'च कढ लेना। इसे तरह मैं अपने सारे पकौड़े बना लेने आ। आलू नूं हत्थ दे नाल कल्ले कल्ले करके फिर पाना है। क्रंची क्रंची पकौड़े बनते हैं।
ਖੁੱਲੇ ਖੁੱਲੇ ਰੱਖਣੇ ਆ ਪਕੌੜੇ, ਜਿਵੇਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਝੋੜਨੇ, ਤਾਂ ਇਕੱਲੇ ਇਕੱਲੇ ਜਿਹੇ ਬਣਦੇ ਆ। ਪਕੌੜੇ ਆਪਣੇ ਬਣ ਗਏ ਆ। ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਖਾਈ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਪਰ ਮੈਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਦਿਖਾਏ। ਪਕੌੜੇ ਬਿਲਕੁਲ ਕਰੰਚੀ ਬਣੇ, ਜੋ ਮੈਂ ਹੱਥ ਨਾਲ ਦਬਾ ਰਹੀ ਸੀ ਬਿਲਕੁਲ ਕਰੰਚ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਪਕੌੜਿਆਂ 'ਚ। ਪਕੌੜੇ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਖਾਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੈ, ਨਾਲ ਚਾਹ ਦਾ ਕੱਪ, ਸੌਸ। ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਵਧੀਆ ਲੱਗੀ, ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਲਿਓ। ਪਕੌੜੇ ਬਣਾਓ ਅਤੇ ਮੌਸਮ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਓ। ਬਰਸਾਤ ਦੇ ਮੌਸਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਕੌੜੇ ਟੇਸਟੀ ਲੱਗਦੇ ਆ। ਬਾਏ।